शबनम मटक मटक कर आइसक्रीम खाने जा रही होती है। ये तीनों हरामी बंदर उस आइसक्रीम ठेले पर बैठे होते हैं। जैसे ही शबनम ठेले पर पहुंचकर आइसक्रीम खाने लगती है तो ये हरामी बंदर उससे आइसक्रीम छीन कर खाने लगते हैं। अब शबनम बहुत उदास होकर सीधा शाका के पास जाती है और शाका को उन हरामी बंदरों की हरामजदगी बताती है। अब शाका गुस्से में शबनम को गाड़ी पर बैठाकर सीधा उन हरामी बंदरों के पास पहुंचता है और गाड़ी से उतरते ही उन हरामी बंदरों की माँ बहन एक कर देता है और उन हरामी बंदरों से कहता है शबनम से माफी मांगो और आखिर में शबनम को गले लगाकर कहता है क्यों हिला डाला ना कूल।